वेलकम टू A to Z पावर टूल्स रिपेयर। आज एक ब्लैक एंड डेकर का वैक्यूम मशीन आया हुआ है। उसमें प्रॉब्लम है कि एमसीबी ट्रिप हो जाता है। जैसे ही चालू करते हैं देखिए एमसीबी ट्रिप हो जाती है। चलिए इसको खोलते हैं। मशीन को पूरा खोलने के लिए पहले पीछे से सारे स्क्रू खोल लेने हैं। पीछे के सारे स्क्रू खोलने के बाद आगे का ऑरेंज कलर का केसिंग पूरा खुल जाएगा। फिर मोटर के वायर को कट कर लेना है वहाँ पे। फिर मोटर के ऊपर का जो केसिंग है उसको खोलना है। मोटर में से थोड़ी थोड़ी सी जली हुई स्मेल आ रही है, मतलब मोटर लगता है पूरा जल चुका है। अगर आपको ऐसे मोटर अगर चाहिए हो तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर रहेगा, आप उस पर ऑर्डर कर सकते हो। ये मोटर 1200 वॉट का है। देखो कंडीशन देख सकते हो, पूरा जल चुका है। मेरे पास सेम टू सेम एज मोटर है। मोटर को फिट करने से पहले प्रॉपर चेक कर ले हाइट और लेंथ। फिर साइड में कवर करके जिससे डस्ट अंदर ना जाए वो हिसाब से कवर करके बिठा दीजिए। केसिंग के अंदर दिए गए होल से वायर को निकाल लीजिए। ऊपर वाले केसिंग को अच्छे से फिट कर लेना है। अगर केसिंग ठीक से फिट नहीं होगा तो मशीन अंदर हिलेगा, जिससे कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है। इसके लिए ध्यान से केसिंग को अच्छे से फिट कर लेना है और कोई चीज़ अंदर ना रह जाए वो चीज़ ध्यान रखना है आपको से। केसिंग को कंप्लीट फिट करने के बाद मोटर के वायर वापस जहाँ थे वहाँ जोड़ देंगे। अच्छे से टेप ज़रूर लगाइएगा क्योंकि ये वेट एंड ड्राई वाला मशीन है, तो मॉइस्चर से कुछ भी शॉर्ट सर्किट ना हो वो हिसाब से टेप अच्छे से लगाइए। ऊपर के ऑरेंज कलर के कवर को ध्यान से फिट करिएगा। ये देखिए ऑरेंज कलर का फिट हो चुका है। अभी नीचे से स्क्रू फिट कर दीजिए। फिट करने के बाद अभी टेस्टिंग करते हैं। मशीन एकदम कंप्लीट फिट हो चुका है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।